सो फाइनली गाइस ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ मैं। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक इन माय अनदर व्लॉग। सो गाइस 2026 शुरू होकर एक महीना गुजर गया तो मैं आज ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। बहुत टाइम से था मोटो व्लॉग बना हूँ, अपलोड कर रहा हूँ यूट्यूब पे, इंस्टा पे। तो आज फाइनली कर रहा हूँ मैं। तो मैं हूँ अरहम और ये है मेरी GT650। आपको इसे इंट्रोड्यूस कराता हूँ इसके साउंड से। चलो। सो गाइस ये आप लोग का एवरेज रेड रोस्टर नहीं है ये साइलेंसर के बारे में डिटेल में आगे बात करूँ तो नेक्स्ट वीडियोस में। ये चैनल पे आप लोग को बाइकिंग के रिलेटेड वीडियोस मिलेंगे और साथ में स्पेशली GT650 के बारे में। तो अगर आप थोड़ा भी इंटरेस्ट रखते हो बाइकिंग या फिर GT650 के बारे में तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो यही था बस, इस व्लॉग में ज्यादा कुछ नहीं था। बहुत टाइम से था मेरे को फोटो ब्लॉगिंग स्टार्ट करना, वीडियोस बनाना बोल के। सो फाइनली तो आज मैं बना रहा हूँ। नया नया कैमरा निकाल लेके फिरे तो क्या, नया नया हेलमेट को कैमरा लगा लेके फिरे तो शर्म आ रही। इतनी शर्म आ रही मेरे को मालूम, मगर लोगों से, लोग अपने को खिला रहे नहीं फिला रहे नहीं। लोगों के बारे में सोचना छोड़ो, जब तक अपन कुछ भी करेंगे नहीं आगे बढ़ेंगे नहीं। इसलिए लोगों का सोचना छोड़ो, अपना अपन देखो। बाय बाय।